हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने नोकिया G42 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर जो है ना कुछ कन्फर्मेशन यहाँ पर आपको कर लेने, मैं आपको बताता हूँ क्या। देखिए दोस्तों, आपको यह चेक करना है कि आपका जो मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ है वो किसी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड तो नहीं है। अगर कनेक्टेड होगा तो इसे आपको ब्लूटूथ को बंद कर देना है, ठीक है। ये भी चेक करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो साइलेंट मोड पे एक्टिवेट तो नहीं है। साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो उसे हटा देना है। और ये भी चेक करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो एयरप्लेन मोड है कहीं ये चालू तो नहीं है। अगर एयरप्लेन मोड भी अगर आपका चालू है तो इसे आपको बंद कर देना है, एयरप्लेन मोड को, ठीक है। अब आपको एक चीज और चेक करनी है कि आपके फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड ये साउंड का ऑप्शन मिलता है, साउंड पे टैप करना है। तो साउंड के इस पेज में आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग मिलती है, इसे टैप करना है। डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग अगर आपकी चालू रहती है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। दोस्तों, ये मैंने आपको जितनी भी 3-4 सेटिंग आपको बताई, इन सभी को आपको बंद कर देना है। अगर ये सेटिंग चालू रहती है ना तो आपका जो है ना मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, ठीक है। ये आपको सबसे पहले कंफर्मेशन आपको कर लेनी है। अब दोस्तों, इसके बाद मैं आपको कुछ और भी प्रोसेस आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों, अगर आपके कभी भी मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो आपको अपने फोन को एक बार जो है रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फोन का साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है वो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब आपको एक काम और करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है कि हम अपने फोन को रेगुलर यूज करते हैं ना तो उसके अंदर स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आती है। तो आपको हल्के हाथों से साफ करना है स्पीकर को, ठीक है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर अगला काम ये करना है कि आपको अपने फोन का सिस्टम एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है मोबाइल फोन के सिस्टम का अपडेट आता है, मुझे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सिस्टम है ना वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लग जाती है। तो आपके मोबाइल फोन का जो सिस्टम है वो अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है। देखिए, इसके लिए आपको मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको पहले चालू रखना है। इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है सिस्टम अपडेट। तो आपको नीचे की साइड ना सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे आपको टैप करना है। आपका फोन आपको डायरेक्टली सेटिंग में लेकर आ जाएगा, इसे टैप करना है। तो सिस्टम अपडेट के इस पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल कुछ भी लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सिस्टम जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको आखिरी प्रोसेस करना ही है कि आपको अपने फोन को रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए, आपको अपने फोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते तब आपको अपने फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज आपको अपने फोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको डिलीट ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की जो साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन में जितना भी डेटा है ना, सारा का सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर दीजिए या फिर उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए हैं सारे प्रोसेस आप यूज करिए तो आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना ये है कि आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, जो आपके एरिया के आसपास होगा, वहां पर आपको चले जाना, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। हो सकता है कि आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए ना, ये मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन की किसी कमी, सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से अगर स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको मेरे बताए हुए तरीके यूज करने हैं। तो मेरे बताए हुए तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।